तो ठंडा पानी नहीं पीना है, और उसको टाइफाइड वाली खांसी है, तो उसको उपाय बता रहा हूँ। खांसी बार बार खांसी आ रही है ना, इतनी खांसी आई कि ब्लड भी आ गया तुमको, तो तुम्हारी नजरों में, हालांकि यहाँ से नस क्रैक हो जाती है, तब वो लाल ब्लड आ जाता है, लाल बलगम आ जाता है। कोई बात नहीं, क्या करना है उपाय बता रहा हूँ। एक पान लेना, पान समझते हो, देसी पान जो पनवाड़ी का मिलता है, वो बड़ा हो तो आधा ले लेना, उसमें 2 चुटकी अजवाइन डालनी है। क्या डालनी है? अजवाइन 2 चुटकी, और काला नमक छोटा सा, कम से कम आधा ग्राम करीब काला नमक डाल दिया। अब उसकी बीड़ा बना लिया और मुंह पर रख लिया, पान की तरह चूसना है। जिनमें 2-3 पान चूसने हैं तेरे को, इसको यहाँ इन्फेक्शन है, बलगम जमा हुआ है या इन्फेक्शन सारे में, उसे ठीक हो जाएगा पक्का। बाकी मैं दवाई दे रहा हूँ, ये घरेलू उपचार बता दिया आपको, ठीक है। अब फिर बताना कितनी खांसी ठीक हुई है।